तो फाइनली आप जो ये सीन देख रहे हो रोड रास्ता का, इस एरिया पे ही मैं रहता हूँ। बहुत अच्छी प्लेस है ये एरिया, गांव जैसा है। तो कंपनी के बाजू में मैं रहता हूँ। हर चीज़ का फैसिलिटी है, जैसे कि बैंक हो गया, गाड़ी मोटर बस का भी सुविधा है, एटीएम वगैरह। तो आपके गांव, आपके शहर में क्या इस तरह का सब फैसिलिटी है? कमेंट में बताइए दोस्तों।